ever had to know murmur sound. इसको लेना है, अपने पाम में ऐसे ग्रास्प करना है, देन होल्ड करना है लाइक दिस. आप एक लाइन मार्क करेंगे लाइक दिस. ये साउंड मिलती है हमें पैनसिस्टोलिक मर्मर्स लाइक एओर्टिक वाल्व रिगर्जिटेशन, मिट्रल वाल्व रिगर्जिटेशंस में. देन आप मार्क करेंगे लाइक वी टाइप. ये साउंड मिलती है हमें इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर्स में लाइक मिट्रल वाल्व सिनोसिस, पल्मोनरी सिनोसिस, इन सब कंडीशंस में मिलेगी. देन हम करेंगे सर्कुलर मार्क. ये साउंड मिलती है हमें मशीनरी मर्मर्स में. थैंक यू.